हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का एक बार फिर से। जैसा एडमिट कार्ड आप सभी लोग देख चुके हैं जो टाइपिंग टेस्ट के लिए आया है, उसमें बहुत भारी झोल कर दिया है आयोग ने। सबसे पहली बात यह है कि जो इसने हिंदी टाइपिंग येस किया है उसको केवल हिंदी टाइपिंग देने के लिए बोल रहा है। जो केवल इंग्लिश येस किए हैं उनको केवल इंग्लिश देने के लिए बोल रहा है। जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में येस कर दिए हैं उनको दोनों बोला जा रहा है। जो दोनों में नो किए हैं, हिंदी इंग्लिश नो, लेकिन कंप्यूटर टाइपिंग येस कर दिए हैं, तो उनको भी दोनों देने के लिए एडमिट कार्ड में बोला जा रहा है। अब बताइए, तो यहाँ तो सरासर विज्ञापन का उल्लंघन है। इसके पहले आयोग नियमावली का उल्लंघन कर चुका है। मैं जितना भी नियुक्ति नियमावली दिखाया हूँ अपने चैनल के माध्यम से, इसमें 16, 17 और 32 के अलावा किसी पोस्ट में स्पीड निर्धारित नहीं था, लेकिन आयोग ने उसका भी उल्लंघन कर दिया है, यानी कि धज्जियाँ उड़ा दिया है। अब विज्ञापन का किस तरह से उल्लंघन कर रहा है ये देखिए। यहाँ जो ये लिखा हुआ है मुख्य परीक्षा का तीसरा नंबर है, मुख्य परीक्षा के विज्ञापन में आप लोग देखे होंगे, पहले भी मैं बता चुका हूं कई बार। अभ्यर्थी विभिन्न पदों की प्राथमिकता भरने से पूर्व प्रत्येक पद के लिए वांछित शैक्षणिक एवं तकनीकी योग्यता के संबंध में पूर्ण रूप से आश्वस्त हो लेंगे। समझ लीजिए। तो अब बताइए कि जितने भी फिजिकल पोस्ट हैं, नॉन फिजिकल पोस्ट, उसके तकनीकी योग्यता में सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर टंकन लिखा हुआ है। ये देखिए, यहाँ से नॉन फिजिकल पोस्ट शुरू होता है, उसके तकनीकी योग्यता में सिर्फ कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन लिखा हुआ है, कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन लिखा हुआ है। यहाँ तो हिंदी अंग्रेजी टंकन कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो आयोग को ये चाहिए था कि जिन्होंने कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन में किया था उसी को कंसीडर करने चाहिए था, और सबको एक तरह का टाइपिंग लेना चाहिए था, या तो हिंदी या तो इंग्लिश, या तो हिंदी और इंग्लिश दोनों। लेकिन आयोग ने किया है कि फिजिकल पोस्ट का जो तकनीकी योग्यता है, चाहे शैक्षणिक योग्यता है, उसको यूज कर रहा है नॉन फिजिकल पोस्ट में। देखिए, हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन ये है, शैक्षणिक योग्यता में आता है फिजिकल पोस्ट में, यहाँ भी लिखा हुआ है। और जब फिजिकल पोस्ट के लिए शॉर्टलिस्टेड आया था तो उसमें टंकक, सहायक और निरीक्षक में उन्हीं का रोल नंबर था जो फिजिकल चूज करने के साथ साथ हिंदी और अंग्रेजी टंकन दोनों चूज किए थे। उसका भूमिका तो वहीं तक समाप्त हो गया फिजिकल पोस्ट में। लेकिन आयोग लापरवाही करते हुए, विज्ञापन का उल्लंघन करते हुए नॉन फिजिकल पोस्ट में कर दिया। तो इसमें वैसे कैंडिडेट जो इसका जो तकनीकी योग्यता है, यानी कि एलडीसी पोस्ट जितने भी हैं टाइपिंग वाले पोस्ट, कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन में कोई नो भी कर दिया है, और हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन में यस कर दिया है, तो उसको भी इसके लिए बुला लिया है। तब आप लोग खुद समझ सकते हैं कि नॉन फिजिकल पोस्ट में जब इसका तकनीकी योग्यता है कंप्यूटर संचालन कंप्यूटर टंकन, वहाँ नो किया हुआ है, तो उनको तो कंसीडर नहीं करना चाहिए। लेकिन ये फिजिकल पोस्ट के तकनीकी या शैक्षणिक योग्यता हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन में यस करके भी बुला लिया है। अब सवाल ये है कि जिसके एडमिट कार्ड में हिंदी और अंग्रेजी टंकन दोनों लिखा गया है, क्या उनको दोनों में पास होना जरूरी है, या किसी एक में भी पास होने पर काम चलेगा? आयोग ये अभी तक नहीं बताया है। जो सबसे पहले हम ये बताते हैं कि आयोग कैसे गेम किया है। 27 जनवरी का जो नोटिस आया था, आप लोग देखे होंगे, उसमें सिर्फ और सिर्फ मंगल फॉन्ट के बारे में बताया था, केवल मंगल फॉन्ट पर लिया जाएगा। स्पीड वगैरह वहाँ भी नहीं बताया। कैंडिडेट कई बार डिमांड किए, फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, मई में, लेकिन 18 जून के नोटिस में बोला कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों लिया जाएगा, और साथ ही स्टेनोग्राफी भी लिया जाएगा, लेकिन स्टेनोग्राफी का तो कोई जिक्र ही नहीं है। अब सबसे अहम बात कि जिन्होंने कंप्यूटर टंकन में यस किया है और हिंदी इंग्लिश में नो कर दिया है, उसके भी एडमिट कार्ड में दोनों आ गया है कि हिंदी और अंग्रेजी आपको दोनों देना होगा। अब बताइए, इसका कोई तुक ही नहीं बनता है कि इस आधार पर कर रहा है, यानी कि एक तरह से विज्ञापन का सरासर उल्लंघन हुआ। अभी जो जितना चीज़ मैं समझाया, अब इसका खमियाजा कैसे कैंडिडेट भोगेंगे? जो पहले से सरकारी नौकरी में है, वे सोचते हैं कि अपने घर में आकर नौकरी करें, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन मामला ऐसा फंसेगा जैसा जेपीएससी में फंस गया। सब कुछ हो गया, जेपीएससी का मेरिट लिस्ट जब आया तो मामला कोर्ट में गया, क्योंकि वहाँ भी विज्ञापन का उल्लंघन हुआ था। वहाँ क्वालिफाइंग पेपर को ऐड नहीं करना था, विज्ञापन के अनुसार उसको ऐड कर दिया गया। जितने मुख्य परीक्षा में 4 पेपर थे इंडिविजुअली, 5 पेपर थे कहिए तो स्कोरिंग वाले, सब में न्यूनतम कोटिवार 40% लाना था जनरल को, बीसी एमबीसी के लिए 36.5। इसकी अनदेखी करते हुए टोटल एग्रीगेट मार्क्स को देख लिया गया कि टोटल एग्रीगेट मार्क का 40% आ रहा है कि नहीं, क्योंकि जबकि ऐसा अमूमन होता है कि प्रत्येक पेपर में कुछ मिनिमम मार्क्स लाने होते हैं, अगर अलग अलग 2 पेपर होते हैं तो। इसके चलते अब वहाँ पर फैसला किया आया है, उससे रिलेटेड वीडियो मैं बना चुका हूँ, और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा है वो भी मैं उस वीडियो में बताया हूँ, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप लोग देख लीजिएगा। वहाँ क्या था कि कुछ लोग
सीजीएल, टीचर, बैंक की नौकरी छोड़कर आए थे। आज आलम यह है कि वो लोग छटपटा रहे हैं और कोर्ट ने ऐसा डिसीजन दिया है कि आयोग के अधिकारी और कार्मिक विभाग का भी हालत ख़राब है, उस पर कार्रवाई करने की भी बात कहा गया। इसलिए आप लोग जो भी लोग सरकारी नौकरी में हैं, प्लीज़ अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो समझिए कहीं ना कहीं ये विज्ञापन का घोर उल्लंघन किया है आयोग ने। अगर एक बार मामला कोर्ट में गया तो वही हाल होगा जो जेपीएससी में हो गया है। इसलिए पहला जहां आप लोग नौकरी कर रहे हो, नौकरी तो आप लोग छोड़ चुके होंगे और यहाँ से भी जो आप लोग हाथ धोइएगा उसका असर आप ही लोग जानिएगा क्या होगा। इसलिए जब विज्ञापन और नियुक्ति नियमावली का उल्लंघन करते हुए कोई बहाली हो रहा है तो आप लोग सतर्क हो जाइए, नहीं तो बाद में आप ही लोग कहिए कोई उस समय बताया क्यों नहीं। देखिए यहाँ साफ लिखा हुआ है, अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन में पदों की प्राथमिकता में आवेदन पत्र की सारी प्रविष्टियों की जांच कर लें। और यहाँ भी लिखा है प्रत्येक पद के लिए वांछित शैक्षणिक योग्यता। तो बताइए, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, नॉन फिजिकल पोस्ट में कहीं भी हिंदी टंकन अंग्रेजी टंकन नहीं लिखा हुआ है। यहाँ कंप्यूटर टंकन और कंप्यूटर संचालन जनरली लिखा हुआ। तो इसमें जो नो कर दिया है उसको भी कंसीडर कर लिया गया है टाइपिंग टेस्ट के लिए, अगर वो हिंदी या इंग्लिश में से किसी में एक में या दोनों में कर लिए हैं तो ये तो गलत बात है कि जो इसके तकनीकी योग्यता में नो और फिजिकल पोस्ट के तकनीकी योग्यता में यस कर दिए हैं तो भी उसके लिए कंसीडर हो रहे हैं। ये विज्ञापन आगे जाकर मामला फंसाएगा, आज नहीं तो कल, क्योंकि बिहार झारखंड ऐसा जगह है कि बिना मामला कोर्ट में गए कुछ नहीं हुआ होता है। अभी टीईटी बहाली में देखिए, शुरू में जैसे ही रिजल्ट आया लगा कि मेरिट के आधार पर बहाली होगा, लेकिन अब पता चला कि एकेडमिक कोर्स के आधार पर बहाली होगा। इसलिए जो लोग नौकरी में हैं, लगभग 60% लोग जॉब में हैं, रेलवे ग्रुप डी में हैं, स्टेशन मास्टर हैं, टेक्नीशियन हैं, CHSL हैं, MTS हैं, चाहे जो भी हों, प्लीज़ हमारे वीडियो को गौर से देखिए और देखिए कि किस तरह से यहाँ विज्ञापन का उल्लंघन किया जा रहा है। और विज्ञापन का उल्लंघन होता है तो कई बार मामला कोर्ट में गया और कोर्ट से डिसीजन भी यही आया है कि तय नियुक्ति नियमावली के तहत बहाली नहीं हुई, इसलिए पूरे विज्ञापन को ही रद्द किया जाता है। ऐसा वीडियो मैं बहुत ही बना चुका हूँ, आप लोग मेरे चैनल में जाकर देख लीजिएगा। फिलहाल जो भी जेपीएससी का मैं हवाला दे रहा हूँ उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग देखिए। एक बार फिर से मैं आग्रह करता हूँ जाते जाते कि प्लीज़ आप लोग जॉब में हैं, खास करके BSSC इंटर लेवल की वैकेंसी जिसमें विज्ञापन और नियमावली की धज्जियाँ उड़ रही हैं, मामला कभी भी कोर्ट में जा सकता है जेपीएससी जैसा। जो लोग जेपीएससी को नहीं जानते होंगे हमारे वीडियो को देख लें, पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और थोड़ा सावधान हो जाएं, ठीक है। और अपने आसपास से भी पता लगा लें कि हमको इस नौकरी में आना सही रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ नियमावली विज्ञापन का उल्लंघन हो रहा है। धन्यवाद।